दोस्तों, आपने घर तो बहुत सारे देखे होंगे, लेकिन यह आदमी मिट्टी के अंदर जो घर बनाएगा उसको देखकर आप भी चौंक जाओगे। सबसे पहले यह मिट्टी के अंदर एक बड़ा सा गड्ढा बनाता है और उसके अंदर एक बेडशीट और टेबल बनाता है। फिर इसी गड्ढे के साइड में एक और बड़ा सा गड्ढा इसी प्रकार से वह बना लेता है, जिसमें वह एक शानदार सीढ़ी भी बनाता है। दोस्तों, यह फाइनली जो घर बनाएगा उसको देखकर आप बिल्कुल ही शौक हो जाओगे। लेकिन इससे पहले दोस्तों, अगर आप अपनी प्यारी माँ से प्यार करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करना। फिर इस घर के अंदर वो एक घास के पतले लेयर को भी बिछा देता है और इसी के साइड में स्विमिंग पूल के लिए एक और गड्ढा बनाता है। और फाइनली इसने मिट्टी के अंदर जो घर बनाया उसके सामने तो बड़े बड़े घर भी फेल हैं।